अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं आमिर सदीक और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हमारे पास एक टेक्नो स्पार्क 40 आया है KM5 के नाम से। तो दोस्तों, इसमें हमने चेक किया इसका CPU का प्रॉब्लम था। तो अभी हम CPU को चेंज करने लगे हैं। तो मैंने अभी अपनी हीट गन जो कि है सोगन 212, उसका टेम्परेचर 380 सेट कर लिया है। और मैं जो पेस्ट यूज़ कर रहा हूँ ये है SD360 मैकेनिक की, वो मैंने लगा ली है। अभी मैं इसको प्रॉपर हीट करूँगा। जैसे ही हमारा CPU का टेम्परेचर 320 350 के करीब पहुँचेगा, ये हमें खुद को आइडिया करना पड़ता है, खुद को आइडिया लगाना पड़ता है कि अभी हमारा CPU लिफ्ट के काबिल हुआ है कि नहीं। तो मैं थोड़ा सा शेक करता हूँ, शेक करने के बाद मैं इसको उठा लूँगा। जी, तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमारा CPU बहुत ही बेहतरीन तरीके से उतर चुका है। आयरन की मदद से मैं अब इसके बॉल जो है वो क्लीन कर लूँगा। जो एक्स्ट्रा सोल्डर है वो मैं उतार लूँगा। एक्स्ट्रा सोल्डर रिमूव करने के बाद सोल्डर पिक की मदद से मैं पैड क्लीन कर लेता हूँ। मदरबोर्ड के पैड बिल्कुल लेवल पे क्लीन करने चाहिए। सोल्डर पिक को बिल्कुल नॉर्मली पकड़ना चाहिए। काविये यानी कि सोल्डर आयरन से ज़्यादा दबाव नहीं डालना चाहिए। अगर आप ज़्यादा दबाव डालेंगे तो नीचे से पॉइंट पैड जो हैं वो आपस में मिल भी सकते हैं और डैमेज भी हो सकते हैं। अगर आप भी लेवल 3 की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं, या अगर आप ऑनलाइन ही काम सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे पेज को फॉलो कर लें, ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहे। कॉटन की मदद से मैं पैड क्लीन कर लेता हूँ। मदरबोर्ड को अच्छे से क्लीन करके मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई भी पॉइंट ख़राब नहीं हुआ, ना ही कहीं स्क्रैच आया है। ये मेरे पास एक और मदरबोर्ड है, डोनर मदरबोर्ड। तो मैं इसके ऊपर जो लगा हुआ है CPU सेम वर्जन का है, मैं इसको उतार लूँगा। CPU को CPU को उतारने के लिए टेम्परेचर जो है 380 डिग्री में रखता हूँ। इससे CPU सेफ रहता है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। जी, आप देख सकते हैं CPU प्रॉपर उतर गया है फुली प्रोफेशनल तरीके से। CPU को सोल्डर विक की मदद से क्लीन कर लेते हैं। सोल्डर विक के साथ मैंने थोड़ा सा ब्रोज़ा लगा लिया है। ब्रोज़े में डिप करके मैंने इसको क्लीनिंग शुरू कर दी। चूँकि मैंने आईसी के कैचर में इसको नहीं लगाया, इसलिए CPU थोड़ा सा हिल जुल रहा है। आप जो हैं इस CPU को कैचर में लगाकर, जैसे बोर्ड कैचर होता है ऐसे आईसी का कैचर भी होता है, उसमें लगा के क्लीन कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह CPU हमारा प्रॉपर क्लीन हो चुका है। अभी हम इसके बॉल बनाने की ट्राई करते हैं।
मैं मैग्नेट पैड यूज़ करता हूँ। पहले मैं टिशू यूज़ करता था। टिशू की मदद से भी सीपीयू वगैरह प्रॉपर बन जाते हैं, और मैग्नेट पैड से हमारी स्पीड जो है वो कुछ बेहतर बन हो गई है, इसलिए मैंने मैग्नेट पैड यूज़ करना शुरू कर दिया। स्टेंसिल को अलाइन करते हैं। सीपीयू के मुताबिक स्टेंसिल अलाइन हो चुकी है। अभी हम पीपीडी पेस्ट यूज़ करेंगे। मैं मैकेनिक की BGA 183 पेस्ट यूज़ करता हूँ। आप कौन सी पेस्ट इस्तेमाल करते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यूज़र की मदद से मैं स्टेंसिल को थोड़ा दबाव दे के रखूँगा ताकि हमारी स्टेंसिल फूले ना और ना ही हिले। आप देख सकते हैं बॉल हमारे बन चुके हैं। मज़ीद इसको देख लेते हैं। एक मरतबा हम इसको दोबारा हीट देते हैं ताकि ये जो पैड हिले हुए हैं वो भी प्रॉपर हो जाएं। कुछ पैड सीपीयू के साथ अटैच नहीं है, कुछ बॉल सीपीयू के साथ अटैच नहीं थे, इसलिए हमने उसको दोबारा एक मरतबा हीट दी। सीपीयू की सर्विस कर लेते हैं। सीपीयू इंस्टॉल करने के लिए हमने बोर्ड को माइक्रोस्कोप के नीचे रखा और माइक्रोस्कोप की लेंस की सेटिंग कर ली। सीपीयू को अलाइन करते हैं। थोड़ा मैं जूम आउट कर लेता हूँ। जो हमने सीपीयू उतारा था वो आप देख सकते हैं वहीं पे पड़ा है। चूँकि मदरबोर्ड बोर्ड कैचर में फिट था इसलिए सीपीयू उसके ऊपर ही पड़ा रहा। हीट गन की मदद से मैं सीपीयू को इंस्टॉल करने लगा हूँ। हीट गन का टेम्परेचर 380 डिग्री है। सीपीयू के चंद पॉइंट कनेक्ट हो चुके होंगे। ST360 में यूज़ करूँगा ताकि तमाम बॉल जो हैं वो परफेक्टली बोर्ड के साथ लग जाएं। सीपीयू को मैंने शेक किया। अभी मैं ऊपर से थोड़ा सा दबाव दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह सीपीयू हमारा प्रॉपर इंस्टॉल हो चुका है।
अभी हम बोर्ड को कूल होने देंगे। बोर्ड हमारा कूल हो चुका है। अभी हम इसको पैनल फ्रेम में इसको बोर्ड को लगाएंगे। मदरबोर्ड को हमने रिंग में फिट कर लिया। अभी हम इसको यूएसबी लगा के चार्जर लगाकर इसको ऑन करते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मोबाइल पे चार्जिंग लोगो आ चुका है। बैटरी इस वक्त आप देख सकते हैं चार्ज है। अभी मैं ऑन ऑफ बटन प्रेस करके देखता हूँ ऑन होता है या नहीं। जब तक मोबाइल ऑन होता है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लें। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और पेज को फॉलो कर लें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। आपका दोस्त आमिर सिद्दीक।